अगर कभी भी आपको अपनी स्किन पे एक्ने, स्पॉट्स, ब्लैक हेड्स या कोई भी दिक्कत हो तो उसका सबसे अच्छा उपाय है एलोवेरा जेल। अपने घर में एक एलोवेरा का प्लांट लगवा लें। जब भी ज़रूरत हो तो अपने प्लांट से एक लीफ तोड़ लें, उसको ऐसे खोल के जेल वाली साइड को थोड़ा प्रेस कर लें और फिर उस जेल को अपने पूरे फेस पे रब कर लें। ये आपको रात को सोने के पहले लगाना है। पूरी रात लगा छोड़ दें और सुबह वॉश कर लें। इसको 4-5 दिन लगातार करेंगे